If you want to impress your guests with a very different yet quick dish, let it be this cheesy Turkish chicken. बहुत ही आसान रेसिपी है और इसको बनाने के लिए आधा घंटा या शायद उससे भी कम टाइम लगेगा। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो डू सेव इट। इंग्रेडिएंट्स एंड डिटेल्स विल बी इन द कैप्शन। सबसे पहले बोनलेस चिकन में मैरिनेशन की सारी चीज़ें लगा के एटलीस्ट आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। इंग्रेडिएंट्स और डिटेल्स मैं कैप्शन में लिख दूंगी, वो आपने ज़रूर पढ़नी है। मैंने थाई पीसेस यूज़ किए हैं बट यू कैन यूज़ चिकन ब्रेस्ट एज वेल। गरम ऑयल में मैरिनेट किए हुए चिकन को 2 से 3 मिनट मीडियम हाई फ्लेम पे कुक करने के बाद कवर करके लो फ्लेम पे चिकन गल जाने तक पका लेंगे। व्हाइट सॉस के लिए पैन में बटर मेल्ट करके मैदा ऐड करेंगे और 3 से 4 मिनट कुक होने के बाद थोड़ा थोड़ा करके दूध ऐड करेंगे। कॉन्स्टेंटली विस्क करते जाना है ताकि सॉस में कोई लम्प्स ना बने। 1 से 2 मिनट पका के स्पाइसेस ऐड करने, मीडियम फ्लेम पे सॉस को थिक होने तक पका लेंगे। बस ये ध्यान रहे कि सॉस को बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना। प्री हीटेड सिजलर के ऊपर चिकन लेयर करके ऊपर से सॉस डालेंगे। चीज़ और धनिया स्प्रिंकल करने के बाद कवर करके चीज़ मेल्ट होने तक मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। सर्व दिस हॉट एंड डोंट फॉरगेट टू सेव द रेसिपी।